હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો દવે ક્લાસીસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો એકમ કસોટી ધોરણ છ અને જેનો વિષય છે હિન્દી અને પરીક્ષાની તારીખ છે અઠ્યાવીસ નવ બે હજાર ચોવીસ અને કુલ ગુણ રહેશે પચીસ તો આપણે શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર દઈએ ગયે વિકલ્પ મેસેજ ચૂન લીખીએ अच्छा कुल गुण रह से पांच एम प्रश्न एक अपनी झूठी बुरा बड़ाई सुनकर कौआ खाली जगह नहीं हुआ तो जवाब आपसे सी गुमराह बीजो खाली जगह ही हमारा सच्चा धर्म है तो जवाब आपसे सी मानवता तीजू बिच्छू ने किसकी बात सुनकर अनसुनी कर दी तो जवाब आ की चार अपना अंतर जलाकर दीपक किसको रोशन करता है तो जवाब आ जग को पांच कौवे को क्या नहीं मिला तो जवाब आवसे बी पानी प्रश्न में कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए अने तेना कुल गुण रह से पांच तो आमा पहलू कौए ने घड़े के आसपास खाली जगह पेड़ दे पड़े देखे तो जवाब आशे कंकड़ बीजो खाली जगह है सुख दुख की एक कहानी तो जवाब आशे जीवन त्रण जब मैं किसी खाली जगह जीव को डंक नहीं मारूंगा तो जवाब से निर्दोष चार सूरज की खाली जगह को देखो रोज धरा पर आती है तो जवाब से किरणों देखो तो खाली जगह इधर ही आ रहा है तो जवाब से कोई प्रश्न त्र निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए किन्हीं पांच अने देना कुल गुण रह से पांच एम पहलू कछुए ने मुंह से लकड़ी का कौन सा भाग पकड़ा तो जवाब आवशे कछुए ने मुंह से लकड़ी का बीच वाला भाग पकड़ा बीजो इस काव्य में प्रकृति के कौन कौन से तत्व है तो जवाब इस काव्य में प्रकृति के तत्व में चंद्रमा सूर्य भूमि आकाश हवा और पानी है प्रश्न त्रौ नन्ही कौन थी तो जवाब आसे नन्ही एक बतक की बच्ची थी चार फूलों की क्या विशेषता है तो जवाब आवसे फूलों की यह विशेषता है कि वे हमेशा खुश रहते हैं प्रश्न पांच हम जग में नाम कैसे कमा सकते हैं तो जवाब आपसे हम सच्चाई का व्यवहार और अच्छे काम करके जग में नाम कमा सकते हैं प्रश्न छह नन्ही ने अपने स्वभाव के बारे में क्या कहा तो जवाब आसे नन्ही ने बिच्छू से कहा कि भलाई करना मेरा स्वभाव है तुमसे बदला लेने के लिए अपनी आदत क्यों छोड़ दो मेरा काम बचाना है मैं मुसीबत में पड़े को हमेशा बचाती रहूँगी प्रश्न सात हमारा कर्म क्या है तो जवाब आवसे विश्व के सभी राष्ट्रों में एकता बनाए रखना ही हमारा कर्म है आठ शिकारी को क्या खाने की इच्छा हुई तो जवाब शिकारी को का मांस खाने की इच्छा हुई प्रश्न चार अ गिनती को अंक में लिखिए किन्हीं चार अने देना कुल गुण रह से बे અહીંયા પહેલો શબ્દ છે 19 સોરી 79 તો 79 આ રીતે લખાશે બીજો છે 54 ત્રીજો છે 59 ત્રીજો છે 63 5 75 আর છઠ્ઠું 90 પ્રશ્ન 4 دیے گئے શબ્દ કા હિન્દી મે લખી અર્થ હિન્દી મે લખી કિની ચાર અને તેના પણ કુલ ગુણ રહેશે ચાર તો અહીંયા પહેલું છે વરંડો યાની બરામદા બીજું નળિયું તો ખપરેલ ત્રીજું કપાટ કબાટ તો અલમારી ચોથું ઘડિયાળ તો ઘડી પાંચમું ખાટલો તો ચારપાઈ છઠ્ઠું છાણું તો ઉપલા સાત ઓશીકું તો તકિયા પ્રશ્ન પાંચ ચિત્રકો કે દેખર દીએ ગયે પ્રશ્ન કે ઉત્તર લીખે કિ છે અને તેના કુલગુણ રહેશે છ તો અહીંયા ચિત્ર આપ્યું છે હિરણની વાર્તાવાળું હિરણવાળું તો તમે વાર્તા સાંભળી હશે તો આ ચિત્રને તમે ધ્યાનથી જોશો અને આ ચિત્રને જોઈને નીચે આપેલા પ્રશ્નોના જવાબ આપણે લખવાના છે तो आपका पहला प्रश्न है पहले चित्र में हिरनी क्या कर रही है तो जवाब આવશે पहले चित्र में हिरनी दौड़ रही है बीजू हिरनी जंगल में क्या-क्या खाती होगी तो जवाब આવશે हिरनी जंगल में घास और पेड़-पौधे के पत्ते खाती होगी प्रश्न 3 हिरनी देखने में कैसी है तो जवाब हिरनी देखने में मोटी ताजी है चौथों शिकारी हिरनी का शिकार क्यों करना चाहता था तो जवाब शिकारी मांस खाने के लिए हिरनी का शिकार करना चाहता था पांच गोली मारने के बाद शिकारी ने क्या किया तो जवाब आवसे गोली मारने के बाद शिकारी हिरनी के समीप गया छ हिरनी के समीप जाकर शिकारी ने क्या देखा तो जवाब हिरनी के समीप जाकर शिकारी ने देखा कि उसकी टांग में गोली लगी है और उसने एक शावक को जन्म दिया है प्रश्न सात शिकारी हिरनी को कहाँ ले गया क्यों तो जवाब शिकारी हिरनी को पशुओं के पशुओं के अस्पताल में ले गया क्योंकि वह उसका इलाज कराना चाहता था प्रश्न आठ शिकारी ने हिरनी के साथ कैसा व्यवहार किया और क्यों तो जवाब से। शिकारी ने हिरनी के साथ दयापूर्ण व्यवहार किया क्योंकि उसके दासा देखकर शिकारी को दुख हुआ था તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આ હતું તમારું એકમ કસોટીનું સોલ્યુશન તમને બધાને જ બેસ્ટ ઓફ લક પરીક્ષા માટે જો વિડીયો પસંદ આવે તો વિડીયોને લાઈક કરો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને વિડીયોને વધુમાં વધુ તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો થેન્ક યુ